अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तो मैं हूँ आपका JSM आकिब। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं Redmi Note 10 Pro रिपेयर करूँगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए और आप अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो अब फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है फ़ोन में, तो किस वजह से हुई है। तो चलिए, तो अब पहले चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं फ़ोन में क्या क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से कस्टमर ने मेरे पास भेजा है। तो पहले इसमें देख लेते हैं। तो उसका कहना है इसमें एक तो कैमरा वर्क नहीं कर रहे और साउंड का इशू है। तो पहले हम कैमरा चेक कर लेते हैं। तो जब कैमरा ओपन किया तो इसमें ब्लैक स्क्रीन हो रहा है। ब्लैक स्क्रीन मतलब कैमरा का तो ये आ रहे हैं, जैसे वीडियो पे आपको सिलेक्ट करना होगा या फोटोज़ पे सिलेक्ट करना होगा, ये तो आ रहा है, बट कैमरा कुछ नहीं दिखा रहा है। ब्लैक फ्रंट या बैक कोई कैमरा वर्क नहीं कर रहा। तो अब सेटिंग में देख लेते हैं, साउंड भी चेक कर लेते हैं। उस भाई का कहना है साउंड भी नहीं आ रहा है इसमें, तो साउंड भी कुछ नहीं आ रहा है इसमें।
तो इसमें कैमरा और साउंड की प्रॉब्लम थी, तो कैमरा की प्रॉब्लम तो फिक्स हो चुकी है। तो अब देख लेते हैं जो साउंड की प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो चुकी है या नहीं। तो दोनों प्रॉब्लम फिक्स हुई है। तो आपको अगर किसी एंगल से वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए। और आप अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। बाय, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं किसी नए वीडियो में।